हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हाई-फाई मॉडर्न टेक्नो। आज हम आपको इस वीडियो में लकी पैचर से सबवे सफ़र को हैक करके दिखाएंगे, जिससे आप अनलिमिटेड कॉइन्स और कीज पा सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले लकी पैचर को इंस्टॉल कर लें, जिसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, और सबवे सफ़र आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आप लकी पैचर को चालू कर लें और फिर सबवे सफ़र पे क्लिक करें, फिर मेन्यू ऑफ पैचेस, आप थोड़ी देर वेट करें जब तक ये पूरा ना हो जाए। चलिए इसको इसको बंद कर लें और फिर देखिए शो कर
एक बार प्ले कर लीजिएगा। आपको जितना चाहिए आप वो कर सकते हैं। है ना कमाल की एप्लीकेशन, आपको खेलने में बहुत मजा आने वाली है।
फॉर वॉचिंग। अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। लिंक इन डिस्क्रिप्शन।